तो गाइज आज की वीडियो में हम ढूंढने वाले हैं कुछ मॉन्स्टर ट्रक्स को। और आज हमें वो बहुत ऊंची ऊंची जगहों पर है, इसलिए आज हमें मिली है एक बाइक जिसका नाम है जेडएक्स 10R। जिन्होंने असलियत में जेडएक्स 10R देखी है वही सिर्फ लाइक करेंगे, जिन्होंने नहीं देखी है वही लाइक करेंगे, जिन्होंने देखी है वो सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए ढूंढते हैं। तो पहली तो कार शायद पुलिस वाली थी, मुझे याद है, फिर भी चेक कर लेते हैं। रुक जा। तो हाँ, पहली कार है हमारी पुलिस वाली। तो देखिए चलते हैं देखने कहाँ पे है वो कार। शायद शोरूम के पीछे यही है ये रही। अभी इसको ठोकर मार के ये मारा ठोकर है। अरे जेडएक्स 10R में नहीं डाल देते, फेंक डाले एक मॉन्स्टर ट्रक को भी। देखो इसके पार्टिकल्स कहाँ आगे गिरे और पूरी मॉन्स्टर ट्रक ही टूट गई। इसका तो मॉन्स्टर ट्रक बन गया, क्या बात है। देखो मारी ऐसे ठोकर अभी कुछ नहीं है, वैसे भी हमें कौन सा मतलब। अभी हम आगे बढ़ते हैं और वो पुलिस कार को लेते हैं, वैसे भी टूटने के लिए। तो चलिए इसको लेके चलते अपने घर पे। रुक जाइए, उससे पहले यहाँ पे उतर के यहाँ पे है ना सेफ मार लेता हूँ, SAVE सेफ। हाँ तो सेफ मार लिया। अब यहाँ से चलते हैं घर, सही से ना खाए। हम पहुँच गए हैं, जल्दी चलो। और ये एक्सीडेंट हो गया, बहुत ज़्यादा दर्द हो गया। पर अब उन सबको छोड़ो, आपकी लाइक और सब्सक्राइब पावर की वजह से कुछ नहीं होगा मुझे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, चलो। ये रखा वो जस्ट है। फंस गए ये बाइक आज फंस गई बहुत अच्छे से फंस गई है। तो इसको मुझे भी निकालना था। अभी स्काईफॉल तो नहीं दबाया मैंने, ये क्या हो रहा है। अरे यहाँ पे भी कैसे खून लगा है। कहाँ गया मैंने जेडएक्स 10R। अरे ये तो अच्छे हालत में और मैं यहाँ पे पूरी हालत में। चलो छोड़ो, दो दबा के चलते वापस। बाय। अरे LOAD अब तो हो जाएगा ना, अपन चलते हैं। टूटे फूटे पुलिस कार बुलाया था हीरो बनने। आजा चल, तुझे मैंने कैद कर दिया। पुलिस कार जैसे अभी इसको हम अपने घर पे रखेंगे। किसी को भी चुरा नहीं देगा। हाँ, हमें फटाफट सारी गाड़ियों को ढूंढना है और नहीं कर सकते। तो अगली कार है पुलिस कार 2। तो शायद वो मुझे याद नहीं आ रहा कहाँ पे है। याद करता हूँ, तब तक मैं चलता हूँ।
कार 2, पुलिस कार 2, पुलिस कार 2, पुलिस कार 2। अरे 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 क्या स्टंट मारा है। फंस गए फिर से। चलो बाप रे, आज मेरा कितना बार एक्सीडेंट हो गया। याद कर दो पुलिस कार कहाँ है, क्योंकि वो फोटो नहीं हुई है क्या, दी नहीं उन लोगों ने। अरे यार ये तो पर छोड़ो ना, मॉन्स्टर तक ही तो है। तो चलिए अभी पढ़ते हैं। अरे लोग इसलिए इसको बनने का देते हैं। रुक जा रुक जा रुक जा। अरे क्या कार भी मिल गई। चल क्या बात हुई? इसका हम पार्ट 2 बनाएंगे अगली बार। पार्ट को ऐसी कार में मिल गई। चलिए बाय बाय, अगले पार्ट में मिलते हैं।